तो जय आदिवासी दोस्तों, मैं से किसी को बेवजह गाली नहीं देता हूँ। जो कोई गलती करता है उसको ही गाली देता हूँ। तीन माधव चौधों को इतना ही कहना चाहता हूँ, देख तुझे फेमस होना है ना तो किधर भी जाके गान मरवा ले, मगर आदिवासी समाज का नाम लेके तू बदनामी मत कर। माधव तो तू है कौन? तो मेरे आदिवासी भाइयों को कहना चाहता हूँ कि कुछ लाइक और कुछ फॉलो के लिए अपने समाज को टारगेट ना करें, और कोई अपने समाज को टारगेट करता है तो उसकी हेकड़ी भी निकाल दो, फिर उसकी हेकड़ी भी निकाल दो, फिर चुप मत रहो, मगर किसी को बेवजह गाली मत दो। इंसान तो एक ही है और सबके साथ भेदभाव किया गया है। तो हाँ, जिसको बेवजह टारगेट मत करो।